थे कि पैसा जब इंसान के पास आता है, गाड़ी, जो चीज़ ज़रूरत है, सारी चीज़ आ जाती है, तो ये घमंड आ जाते हैं। प्रभु प्रार्थना में जाते सब कुछ करते हैं, लेकिन वो घमंड हमारे अंदर बने रहते हैं। प्रभु वो तोड़ना था। वो लोगों के सामने प्रभु ने मुझे मेरा घमंड को तोड़ा और लोग मुझे ठट्ठा उठाते थे। अरे देखो, इतना बड़ा सेठ था, सब कुछ छोड़कर अभी घर पे बैठा हुए। देखो, मेरे घर वाले ने, मेरे दोस्त लोग ने, सब लोग ने बोला अनिल पागल हो गया है। ये लोग को कैसा समझाऊं मुझे नहीं पता था, लेकिन मैं किसी को उत्तर देने नहीं गया। प्रार्थना करते गया, प्रार्थना करते गया, प्रार्थना करते गया। प्रभु मुझे दर्शन देते गया, कुछ बताते गया। ऐसा जब मैं फ्लैट भेजा और रूम पे आया रहने के लिए, तभी जाकर शिफ्टिंग हो रहा था। मैं नाके पे जाता हूँ लोगों को लेने के लिए। उधर एक विजय गिरी करके एक आदमी को मिलता है। मैं उसको लेकर आया घर पे और सामान शिफ्ट कर रहे थे। तभी उन्होंने बोला कि मैं बहुत दारू पीता था, मैं बदल गया। तो मैं उनको पूछा कैसा बदला। मैं रात भर सोते थे फ्लोर में और कोई मेरे कान में आकर जय यीशु बोलो, जय यीशु बोलो बोलता था। वो बोलता था जय यीशु, जय यीशु। बोलते बोलते उनकी दारू छूट गई। तो उनको मैं मिले, उनके साथ में उनके रूम पे गए, उनके लिए प्रार्थना किए। वैसा एक मिनिस्ट्री का शुरुआत होता है। और मुझे नहीं पता था, मुझे एक ही चीज़ मालूम है, मुझे यीशु से प्यार हो गया है। मुझे यीशु के बारे में लोगों को बताना है। कैसा बताना है, क्या बताना है, मुझे नहीं पता था, लेकिन मैं जाते लोगों को बताते प्रभु यीशु आपसे प्यार करता है। लेकिन कोई रोगी आता है मेरे पास, मैं प्रार्थना करते हुए रोगी चंगा होता है। उसकी बात में कोई दुष्टात्मा तक ग्रस्त एक लेडी आता है, मैं उनके लिए प्रार्थना करते हैं, वो ठीक हो जाते हैं। तभी मुझे मालूम पड़ा कि ऐसा भी परमेश्वर मेरे द्वारा काम करते हैं। तो 11 उम्र का था मेरा जब डैडी गुजर गए। हम बॉम्बे में थे। थोड़े समय के बाद 2005 तक मैं बोला मैं अभी खुद का बिजनेस चालू करूँगा। मुंबई में चालू किए, रियल एस्टेट का चालू किया और बहुत स्ट्रगल किए, बहुत परेशानी होते थे, हाथ में पैसा नहीं देते थे, पूरी ज़ीरो हो चुके थे। लेकिन मैं कैसे आगे बढ़ूँ मुझे समझ में नहीं आ रहा था। लेकिन एक वचन प्रभु ने मुझे, एक दिन रात में बहुत रोया, मेरे पास पैसा नहीं है प्रभु, मैं भी क्या करूँ, बच्चे को दूध पिलाने के लिए मेरे पास पैसा नहीं है। मैं फ्लोर में पड़ा रहकर रोता था। प्रभु उस दिन प्रभु के वचन मेरे पास आया, जिससे मैं कंटिन्यू प्रार्थना कर 3 महीने के अंदर मेरा बिजनेस ऐसा ऊंचाई पे जाने लगा कि मैं लोगों को रखकर काम करने लगा। ऑफिस में लड़के लोग रहते थे, फिर बाहर के काम के लिए लड़के लोग रहते थे। मैं सब लोगों को भेजता था कि तुम इधर ये करो, वो करो, पूरा फ्लैट दिखाने का, रियल एस्टेट का काम सारे करने लगा। फिर मैं दूसरा ऑफिस लिया और बढ़ने लगा और मेरे पास लोग आने लगा। मैं तब 6 महीना तक घर पर रोज रात दिन प्रार्थना करने लगा। मेरे बच्चे और वाइफ अगर बेडरूम में रहेगा तो मैं हॉल में जाते, देखो हॉल में वो लोग रहते तो मैं बेडरूम में चले जाते। तो इतना प्रभु के साथ प्रेम हो गया कि मैं अकेला बैठकर 4-4 घंटा बाइबल पढ़ते, प्रार्थना करते, बाइबल पढ़ते। बहुत सारे दर्शन प्रभु ने दिया, मेरे डायरी में लिखने लगा। उधर प्रभु ने मुझे आने वाले दिनों के बारे में बताया, तेरे साथ मैं क्या करने वाला हूँ। रोशनी रोशनी वो बनके आया, रोशनी। मेरा नाम पास्टर अनिल पुत्तुकुटील है और जब मैं 11 साल का था मेरा पापा का देहांत होता है। और उसके पहले मेरा पापा ऐसा था कि बहुत दारू पीते थे, झगड़ा करते थे, लेकिन ये सब देखते देखते मैं बड़ा होता था। लेकिन मेरी मम्मी विश्वासी थे, प्रार्थना में जाते थे, मुझे भी लेकर जाते थे प्रार्थना में। तो ये वचन मेरे अंदर बैठ गए थे। तो 11 उम्र का था मेरा जब डैडी गुजर गए। हम बॉम्बे में थे, लेकिन मेरे मामा लोग ने बोला कि इधर अभी कैसा रहेगा, बोल के हमें गांव भेज दिया। गांव जाने के बाद हमें कोई मदद नहीं मिले, उसकी वजह से बहुत सारे संकट हम फेस करना लगा। पैसे के कमी थे, रहने की जगह नहीं थे और हम प्रार्थना करता रहा। मम्मी का अच्छा विश्वास था, हमें लेकर प्रार्थना में जाते थे, है ना। फिर ऐसे छोटी सी घर बनाए और धीरे धीरे काम बढ़ने लगे। लेकिन मैं भी तब से काम करते थे। जब सुबह स्कूल जाता था, शाम को गाय पालते थे। सुबह सुबह 4:30-5 बजे उठते थे, गाय के दूध निकालते और 4-5 किलोमीटर चल कर जाके देकर आते, है ना। ऐसा बहुत सारे संकट से गुजरा हमारे जीवन। लेकिन पढ़ाई करने के लिए मैंगलोर में आया मैं। उसके बाद में उधर के पढ़ाई के बाद में बॉम्बे में आया। कई जगह पे मैंने काम किए और ऐसे एयरपोर्ट में काम मिला, उधर काम किया।
थोड़े समय के बाद 2005 तक मैं बोला मैं अभी खुद का बिज़नेस चालू करूँगा, लेकिन घर वाले ने मुझे कोई हेल्प नहीं किया। कारण क्या है कि बिज़नेस करना, शुरुआत करना, ज़ीरो से शुरुआत करना पड़ता था। लेकिन मेरा हिम्मत था, मेरे अंदर से आवाज़ आ रहा था बिज़नेस करना है, मैं किए। लेकिन कोई मदद ना मिलने से मुझे इंडिया छोड़कर दूसरी कंट्री में जाना पड़ा। और मैं अफ्रीका में था 2-3 साल, उधर मैंने काम किया। और 2008 के जो रिसेशन आया, मेरे काम छूट गया। फिर मैं वापस आया 2009 में, और बिज़नेस वापस मैंने मुंबई में चालू किए। रियल एस्टेट का चालू किया और बहुत स्ट्रगल किए, बहुत परेशानी होते थे, हाथ में पैसा नहीं देते थे, पूरी ज़ीरो हो चुके थे। लेकिन मैं कैसे आगे बढ़ूँ मुझे समझ में नहीं आ रहा था। लेकिन एक वचन प्रभु ने मुझे, एक दिन रात में बहुत रोया, मेरे पास पैसा नहीं है प्रभु, मैं अभी क्या करूँ, बच्चे को दूध पिलाने के लिए मेरे पास पैसा नहीं है। मैं फ्लोर में पड़ा रहकर रोता था प्रभु। उस दिन प्रभु के वचन मेरे पास आया, मुझे बोला कि तुम जो कई बार प्रार्थना करते प्रभु मुझे इतना अमीर मत बनाओ ताकि मैं आपको छोड़कर जाऊँ, या इतना गरीब ही मत बनाओ कि तो मैं आपको उल्टा सीधा बोलूँ। ये बोलकर मैं प्रार्थना करते थे। लेकिन उस दिन प्रभु ने मुझे बोला कि वो प्रार्थना तुम बदल, ताकि तेरी मेहनत की फल तुझे मिले। मैंने वो प्रार्थना को सडनली, मैं बाइबल को खोला, वचन निकाला, और वो मैं बोला कि मैं ये प्रार्थना नहीं करूँगा, मैं प्रभु से प्रार्थना ये करूँगा कि मेरे मेहनत का फल मैं और मेरा घराना खाएगा। जैसे मैं कंटिन्यू प्रार्थना करें, 3 महीने के अंदर मेरा बिजनेस ऐसा ऊंचाई पे जाने लगा कि मैं लोगों को रखकर काम करने लगा। ऑफिस में लड़की लोग रहते थे, फिर बाहर के काम के लिए लड़के लोग रहते थे। मैं सब लोगों को भेजता था कि तुम इधर ये करो वो करो, पूरा फ्लैट दिखाने का, रियल एस्टेट का काम सारे करने लगा। फिर मैं दूसरा ऑफिस लिया और बढ़ने लगा, और मेरे पास लोग आने लगा, मैं गाड़ी खरीदा। ऐसा बहुत सारे उन्नति प्रभु ने दी। उसके बाद में 2012 में प्रभु ने गाड़ी का शोरूम डालने की मदद की, और मैं एक गाड़ी से शुरुआत किया। 1.5-2 साल के अंदर मेरे गाड़ी के शोरूम में 20 गाड़ी हुआ। हर वक्त मेरे पास 15 से 20 गाड़ी होता था। 4 व्हीलर का सेकेंड हैंड गाड़ी का शोरूम है। तो प्रभु ने बहुत उन्नति में लेके गया। 2016 मेरे जीवन में एक बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट होता है। जैसे मैं विश्वास करता था, कलीसिया जाता था, प्रार्थना करता था, प्रभु के दासों को मदद भी करते थे। मैं एक ही चीज़ बोलता था कि मैं सेवा नहीं करूँगा, पास्टरों को मदद करूँगा। किधर जाना रहेगा साथ में जाएगा, लेके जाना है तो लेके जाऊँगा, गाड़ी चलाना तो चलाऊँगा। साइड रोल मैं तैयार रहता था। क्यों? मुझे बिज़नेस करना था, पैसा कमाना था। क्यों? मेरे परिवार के बहुत सारे लोग यूएस में हैं, यूके में, उधर इधर बहुत सारे लोग हैं, वो लोग अच्छा खासा कमाते थे। लेकिन मेरे अंदर एक जिद था कि वो लोग उधर जो कमाते हैं मैं भारत के अंदर मैं कमाऊँगा। तो ये सोच मेरे था, और मैंने मेहनत किया, वो करके दिखाया। तो प्रभु ने वो मुझे सिखाया। तो 2016 में परमेश्वर मुझसे बातें करता है, मेरा कार्य करो। मैंने बोला कि ये आवाज़ ऐसे आता होगा। मैं नखारते गया, 1 दिन 2 दिन नखारते गया, और एक समय ऐसा आता है कि एक 3-4 महीना मैं लड़ता रहा। एक दिन प्रभु ने मुझे बोला, देख तू अगर मेरा वचन को नहीं सुनेगा तो आगे तू आने वाले दिनों में बहुत कुछ देखने वाला है। ये प्रभु ने जो बोला, उसकी थोड़े दिन की बात, जो मेरे ऑफिस में जो मेरे पार्टनर थे वो मुझसे लड़ने लगा, और वो ऑफिस में नहीं आते, बाहर बैठना और मुझसे बातें न करना, ऐसा बहुत सारे घटना होने लगा। उस रात में आकर प्रार्थना, प्रभु के आत्मा ने बोला कि तू देख रहा है अभी क्या हो रहा है। तभी मैंने डिसीजन लिया कि नहीं प्रभु, आप जो बोलेगा मैं करने के लिए तैयार है। मैं प्रार्थना किया। 2-3 दिन के बाद मैं पार्टनर के पास गए, उनको बोला कि देख 1 महीना मैं ऑफिस में हूँ, उसके बाद में मैं धंधा छोड़ रहा हूँ, आपको ऑफिस चाहिए तो मैं पूरा आपको दे देता हूँ, आपको जो देना है आप दे सकते हैं, नहीं तो रख लीजिए। मैं विश्वास के साथ बोला। 1 महीने में मेरे गाड़ी 7-8 गाड़ी बिक गया, बाकी फिर बच गया 8 गाड़ी। 8 गाड़ी मेरे एक दोस्त की दुकान में मैं डाला, उनको बोला कि जितना आपसे होते मुझे दे दीजिए, बाकी आप रख लीजिए। तो उन्होंने बेचकर मुझे पैसा दे दिए।
मैं तब 6 महीना तक घर पर रोज रात दिन प्रार्थना करने लगा। मेरे बच्चे और वाइफ अगर बेडरूम में रहेगा तो मैं हॉल में जाते, देखो हॉल में वो लोग रहते तो मैं बेडरूम में चले जाते। तो इतना प्रभु के साथ प्रेम हो गया कि मैं अकेला बैठकर 4-4 घंटा बाइबल पढ़ते प्रार्थना करते, बाइबल पढ़ते प्रार्थना। बहुत सारे दर्शन प्रभु ने दिया, मेरे डायरी में लिखने लगा। उधर प्रभु ने मुझे आने वाले दिनों के बारे में बताया, तेरे साथ मैं क्या करने वाला हूँ, सेवा कैसा तुमको शुरुआत करना है। वैसा प्रभु ने एक दिन मुझे बोला कि आपका फ्लैट को भेजो। मैं फ्लैट भेजने के लिए, तो मुझे मालूम है कि तब तक किसी को बोलेगा नहीं, फ्लैट भेज नहीं पाएगा। तो मैंने बोला अगर प्रभु आप बोल रहे हैं मैं तैयार हूँ, आप कस्टमर को लाओ। जैसे मैं प्रार्थना कर थोड़ा दिन की बाद मैं देखता हूँ कि कोई बंदा मुझे फ़ोन कर रहा है कि मैं आपका बिल्डिंग में फ़्लैट चाहिए। मैंने उनको बोला कि देखो मेरे पास अभी हमारा सोसाइटी में कोई बेचता नहीं है। सडनली मेरा मन में आया कि अगर आपको मेरा ही बिल्डिंग में चाहिए, मेरा फ्लैट आके देख लो। तो वो आया, देखा, उनको पसंद आया, उन्हें ऑफ़र दिया, लेकिन मुझे पसंद नहीं आया उनकी ऑफ़र। तो मैंने बोला कि नहीं, मुझे ये प्राइस में बेचना नहीं है। तीसरे दिन सुबह मैं प्रार्थना करता है, प्रभु की आत्मा ने मुझे लगा तूने मेहनत किया, किसी को बताया? मैंने बोला नहीं प्रभु। तो किसने भेजा? वो मैंने भेजा है, उनको फ़ोन कर बुलाओ। मैंने उनको फ़ोन किया, वो वापस आया, बोला, मैंने बोला कि देखो आपका नहीं मेरा नहीं, बीच में है तो हम बात करते हैं। बात किया, डन हो गया। तभी मैं उस सोसाइटी का सेक्रेटरी था, है ना, सेक्रेटरी था। अलग अलग गाड़ी में रोज़ लेकर आते, सोसाइटी में खड़ा करते थे। ऐसा एक सिचुएशन था। मेरे अंदर एक घमंड भी थे। वो फ्लैट भेजा, उसकी बाद में मैं कई जगह पे फ्लैट ढूंढा, मेरा मन नहीं लग रहा था किधर खरीदूँ ना खरीदूँ। वो पैसा बैंक में पड़ा हुआ है। प्रभु ने मुझे वही बिल्डिंग में भाड़े पे रखा 1.5 साल। मेरे घमंड को तोड़ना था, पैसे के घमंड को तोड़ना था। एक अहंकार मेरे अंदर उत्पन्न हुए थे कि पैसा जब इंसान के पास आता है, गाड़ी, जो चीज़ ज़रूरत है, सारी चीज़ आ जाते, तो ये घमंड आ जाते हैं। प्रभु प्रार्थना में जाते, सब कुछ करते हैं, लेकिन वो घमंड हमारे अंदर बने रहते हैं। प्रभु वो तोड़ना था। वो लोगों के सामने प्रभु ने मुझे मेरा घमंड को तोड़ा, और लोग मुझे ठट्ठा उठाते थे। अरे देखो इतना बड़ा सेठ था, सब कुछ छोड़कर अभी घर पे बैठे हुए। देखो मेरे घर वाले ने, मेरे दोस्त लोग ने, सब लोग ने बोला अनिल पागल हो गया है। ये लोग को कैसा समझाऊं मुझे नहीं पता था, लेकिन मैं किसी को उत्तर देने नहीं गया। प्रार्थना करते गया, प्रार्थना करते गया, प्रार्थना करते गया। प्रभु मुझे दर्शन देते गया, कुछ बताते गया। ऐसा जब मैं फ्लैट भेजा और रूम पे आया रहने के लिए, तभी जाकर शिफ्टिंग हो रहा था। मैं नाके पे जाता हूँ लोगों को लेने के लिए। उधर एक विजय गिरी करके एक आदमी को मिलता है। मैं उसको लेकर आया घर पे, और सामान शिफ्ट कर रहे थे। तभी उन्होंने बोला कि मैं बहुत दारू पीता था, मैं बदल गया। तो मैं उनको पूछा कैसा बदला? मैं रात भर सोते थे फ्लोर में, और कोई मेरे कान में आकर जय यीशु बोलो, जय यीशु बोलो बोलता था। वो बोलता था जय यीशु, जय यीशु, बोलते बोलते उनकी दारू छूट गई। तो उनको मैं मिले, उनके साथ में उनके रूम पे गए, उनके लिए प्रार्थना किए। वैसा एक मिनिस्ट्री का शुरुआत होता है। और मुझे नहीं पता था, मुझे एक ही चीज़ मालूम है, मुझे यीशु से प्यार हो गया है। मुझे यीशु के बारे में लोगों को बताना है। कैसा बताना है, क्या बताना है, मुझे नहीं पता था, लेकिन मैं जाते लोगों को बताते प्रभु यीशु आपसे प्यार करता है। लेकिन कोई रोगी आता है मेरे पास, मैं प्रार्थना करते हुए रोगी चंगा होता है। उसकी बात में कोई दुष्टात्मा तक ग्रस्त एक लेडी आता है, मैं उनके लिए प्रार्थना करते हैं, वो ठीक हो जाते हैं। तभी मुझे मालूम पड़ा कि ऐसा भी परमेश्वर मेरे द्वारा काम करता है। ऐसा करते करते मैं कई लोगों के लिए प्रार्थना किया। बहुत सारे लोग चंगाई होने लगे। जो लकवा का बीमारी था उठकर चलने लगे, है ना। कि एक बार ऐसा हुआ था कि एक लड़का आत्महत्या कर लिए थे। एक दिन रात फांसी लगाकर। उनकी माँ ने मुझे फ़ोन किया आधी रात 12 बजे, 12:30 बजे। मैंने उनको बोला कि आप एक काम करो, फ़ोन उनके कान में रखो, मैं प्रार्थना करता हूँ। मैं उनके लिए प्रार्थना किया, वजन को रिलीज़ किया। 2 मिनट के बाद उठ के वो खड़ा हो गया। तो वो एक बहुत बड़ी टर्निंग पॉइंट था, मेरे विश्वास को और प्रभु ने बढ़ाया। ऐसा भी प्रभु काम करता है। तो ऐसा बहुत सारे गवाही प्रभु ने हमें दिए। फिर मैं लोगों को मदद करते, जो गरीबों को
मदद करते। फिर मैं बच्चों को ट्यूशन्स दिए, जो गरीब बच्चा है ना, तो उनको खाना दिए, उनको लिए प्रोग्राम किए, उनको सिखाए, इंग्लिश सिखाया, ऐसे ट्यूशन्स को लिए। फिर ऐसा मैं आगे आए, फिर प्रार्थना चालू किए और लोग प्रार्थना में आने लगे, है ना, बहुत सारे चंगाई होने लगे। ऐसा प्रभु ने हमारे द्वारा काम किया और गया 6 साल में करीबन हज़ारों लोगों के साथ पहुंचने के लिए प्रभु ने कृपा दी और सुसमाचार सुनाए। और आज हमारे पास 3 जगह पे प्रार्थना है और कई लोगों को मैं ट्रेनिंग देता हूँ, है ना, कई जगह पे जाता हूँ, लोगों को ट्रेनिंग करता हूँ, है ना, प्रभु का सेवा में लोगों को ट्रेनिंग करते। मालूम पड़ा प्रभु ने मुझे बुलाया है। मैंने प्रभु से कई सवाल किए। सबसे पहले सवाल प्रभु से किए कि प्रभु मैं कैसे करूँ, ये मैं बिज़नेस को बंद करूँ या बिज़नेस के साथ करूँ। प्रभु ने मुझे बोला बिज़नेस छोड़ो, विश्वास के साथ तुम कार्य करो। लेकिन मैंने शुरुआत किया, लेकिन थोड़े दिन के बाद मुझे आर्थिक तंगी आई, मैं वापस चालू किए। लेकिन मुझे मालूम पड़ा थोड़े दिन के बाद मुझे वो नहीं चलेगा, पूरी मन मेरे प्रभु के सेवा में देना है। तो मैंने कम्प्लीटली वो छोड़ दिया, जो क्यों प्रभु ने मुझे बोले थे। तो उसकी बाद में चलता गया, बिज़नेस छोड़े, जो आमदनी बंद हो गए। लेकिन 2019 में लास्ट में मेरे हाथ के पैसा पूरी ख़त्म हो गया। मैं प्रभु से बातें करने लगा कि प्रभु मैं 7 डेज़ का फास्टिंग में था और प्रार्थना करने। 30वें दिन प्रभु की आत्मा ने मुझसे बातें करने लगा, सीधा मुझसे बातें कर रहे कि उत्पत्ति की किताब अध्याय 1 का 3 पढ़ो आप, 1 का 2, उसमें लिखा है कि परमेश्वर की आत्मा पानी के ऊपर मंडरा रहा है। मैंने बोला प्रभु मैं पैसा मांग रहा हूँ, आप क्या कर रहा था उधर मुझे नहीं पता, मुझे जानकर भी क्या करूँ। वापस मुझे बोला कि आप पढ़ो, और मैं पढ़ा। लेकिन परमेश्वर फिर सवाल करने लगा मुझसे कि पूछ रहा था कि बेटा सोना कहाँ से आता है। मैंने धरती से आता है। चांदी कहाँ से आता है, धरती से आता है। पेट्रोलियम कहाँ से आता है, धरती से। हर एक चीज़ का उत्तर एक ही था, धरती। प्रभु की आत्मा ने मुझे बातें किया, बोला बेटा ऊपर से सिर्फ और सिर्फ परमेश्वर की आत्मा आता है, ज्ञान देता है तुझे, और सारे प्रबंध आदम को बनाने से पहले ही सारे प्रबंध धरती पर परमेश्वर ने किए। तब से लेकर आज तक मैं रिटर्न कभी देखा नहीं, टेंशन लिया नहीं, मुझे कोई भी चीज़ की कमी नहीं है। प्रभु भरपूरी से चलाता है, मिनिस्ट्री, घर, हर चीज़ हमें चलाता है। फिर प्रभु ने मुझे बोला 2017 में 18 में प्रभु ने मेरे मन में डाला, हर वक्त मेरे अंदर एक आता था रिवाइवल रिवाइवल रिवाइवल, है ना, बेदारी की एक धूम लग गया मेरे अंदर। मैं सबको बोलते थे कि नहीं बड़ी बेदारी हम करेंगे, प्रभु परमेश्वर बड़ा बेदारी भेज रहा है। मैं बोलता रहा, जिधर भी मैं जाते थे मेरे लोगों को, मैं कभी कभी फ़ोन पे भी हाँ मैं बेदारी हूँ, है ना, आप मेरे लोग आपस में बोलने लगा कि मैं बेदारी हूँ। ऐसा एक लोगों के बीच में होने लगा, जो हमारे विश्वासियों के बीच में। फिर हम प्रार्थना करते रह गए, लोग बढ़ते गए। लेकिन ऐसा कभी कभी होता है कि लोग कम होते गए, लेकिन कभी बढ़ते कभी कम होते। लेकिन प्रभु ने अपना काम कर रहा था। क्यों, मुझे भी ट्रेनिंग पीरियड था। रिवाइवल के बारे में परमेश्वर ने बताया। फिर मेरे 18 में प्रभु ने और बात किए थे कि तुमको लोगों को सिखाना है, प्रभु का राज्य के लिए लोगों को तैयार कर कर भेजना है। मैंने प्रभु से बोला प्रभु मैं तैयार हूँ, मुझे एक जगह दो। मैं आज उस चीज़ में रेगुलर प्रार्थना कर रहा हूँ कि प्रभु मुझे एक जगह दे, मैं उसमें प्रार्थना में हूँ। और आज कई लोगों को मैं ट्रेनिंग किया हूँ, जो थोड़े लोग मेरे साथ सेवा करता है, और हमारे जो 3 जगह पे जो प्रार्थना होते हैं वो लोग चलाता है, और हम मिलकर चलाता है। और कई जगह पे हम ट्रैवल भी करता है, और हम 1-2 जगह पे क्रूसेड लगाए थे, प्रभु ने अद्भुत कार्य किए, है ना। मेरा ये मिशन है कि प्रभु यीशु मसीह का सुसमाचार हर जगह पे पहुंचना, जो लोग नहीं जानता है। परमेश्वर के वचन में लिखा है कि रोमियो की किताब में परमेश्वर का सुसमाचार परमेश्वर का ताकत है, वो हमारी ताकत है। सुसमाचार ताकत है, सामर्थ है, द पावर ऑफ गॉड। हम उसको जानेंगे और
उसमें हम जी सकते हैं, वो आपके लिए हर एक चीज़ हमारे पास ला सकता है। हम विश्वास करेंगे। मेरा टीचिंग और टॉपिक फेथ पे डिपेंड होता है। सेकंड, होली स्पिरिट के बारे में सिखाता है। थर्ड, ट्रेनिंग, पास्टरों को और लीडरों को मैं ट्रेनिंग देता हूँ। और ये है हमारा मिशन, है ना, कि जैसे कि ब्रदर प्रभाकर ने बोला कि जैसे इनकी चैनल का ये दिया है कि, है ना, पृथ्वी के छोर तक, यही मेरा भी मिशन है कि दुनिया के अंत तक परमेश्वर का सुसमाचार पहुंच जाना है। यही हमारा सबसे बड़ा मेन एम है। प्रभु, ऐसा 2-3 बार मेरे साथ ऐसा घटने हुए है कि मैं सोचता कि शायद प्रभु ने मुझे नहीं बुलाया। क्यों ये स्ट्रगल होता है ना, शैतान बहुत आपको मन को भटकाने की कोशिश करेगा। क्या मन में आकर क्या बोलेगा कि नहीं रे, ऐसा ही तेरा सोच आया होगा, है ना। मैं ऐसा सोचता कि किसी ने तो मुझे भटकाया, मैंने बिजनेस बंद किए, घर बेच दिए, अभी ऐसा सिचुएशन में आके खड़ा हो गया कि आगे कैसा बढ़ना है समझ में नहीं आ रहा है। एक तरफ से प्रभु का सेवा कर रहा हूँ, रोगी चंगा हो रहे, आशीष हो रहे, लोग आशीष पा रहे हैं, लेकिन मैं स्ट्रगल में हूँ। मेरे बच्चों को फीस भरना है, घर का चीज़ देखना है, अभी क्या करना है। ऐसा मैं 3 बार डिसाइड किया था कि मैं बच्चे और वाइफ को छोड़कर किधर भी भाग जाऊँ, लेकिन परमेश्वर की हाथ मेरे ऊपर था कि रात भर भटकाता था, लेकिन दिन में मैं एकदम फ्रेश हो जाता था। 3 बार मेरे से ये चीज़ हुआ, लेकिन प्रभु की हाथ रियली मेरे ऊपर था। इसके लिए मैं थोड़ा दिन की बात फिर प्रार्थना में फिर स्ट्रांग हो जाता था, प्रभु रास्ता खोलता था, है ना। धीरे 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 उस चीज़ में आगे बढ़ता था। ऐसा विश्वासी जीवन में 1-2 घटना ऐसा हुआ कि मैं एकदम मृत्यु के सामने आ गए थे। एक बार पानी में डूब गए थे, मैं मृत्यु में से बच गया। एक बार ट्रेन से एक स्टेशन से दूसरा स्टेशन में दौड़कर ट्रेन पकड़ा। मैंने प्रभु को बोला, प्रभु मैं पकड़ा तो सही, लेकिन अभी बीच में मैं गिर जाऊंगा, मुझे नहीं पता। लेकिन मैं आंखें बंद किया, प्रभु को बोला, प्रभु मैं आ रहा हूँ। लेकिन जब आंखें खोला तो 20 मिनट के बाद दूसरे स्टेशन में पहुंच गए थे। तीसरी बार ऐसा हुआ कि नाइट ड्यूटी था मैं ट्रेन में दौड़कर रेगुलर में पकड़ता हूँ, बीच का खंभा लोकल ट्रेन में खंभे में पकड़ने गया, लेकिन खंभा हाथ बंद नहीं हुआ, मैं गिर गया नीचे ट्रेन से और मैं घूम के प्लेटफॉर्म में आया। मैं घूमते घूमते ट्रेन के नीचे जा रहा हूँ। मैं अंदर ही अंदर ए प्रभु इतना बोला मुझे याद है, लेकिन मेरे कैसा पता नहीं, सब लोग चिल्ला रहे, मेरा पैर जाकर ट्रेन में लगा, मैं रिटर्न आ गया। ये हो गया। 14 बार ऐसा हुआ कि कोरोना के टाइम में बहुत सारे लोगों को मैंने चावल आटा सब बांटे, 1 महीना तक घूमते फिरते बहुत सारे चीज़ किए। जब ख़त्म हो गया 3रे दिन मुझे कोरोना पकड़ा। मैं प्रभु से सवाल किया, प्रभु मैं इतनी गरीबों को चावल बांटा, आटा बांटा, हर चीज़ दिए, ये मेरे साथ क्यों हो रहा है? मैं प्रभु से लड़ रहा हूँ। ये भी एक बड़ी सीख था, मृत्यु का कैसा जीतने का एक सीख प्रभु ने सिखाया। मैं 3रे दिन रात को मैं सोने गया, मुझे श्वास लेने को नहीं हो रहा, एकदम टेस्ट बिल्कुल नहीं है और सर दुख रहा है, इतनी हैवी, जैसा लगती है सर फट रहा है और बुखार भी बहुत हो गया। मैं रात को सोने जा रहा हूँ, प्रभु को बोलूँ, प्रभु सुबह उठेगा तो मिलेंगे, ऐसा बोले। जैसे मैं आंखें बंद किया, मेरे सामने एक बड़ी सुरूब आकर खड़ा होता है, मुझे मेरे ओर देखता है, मुझे लिटरली एक मनुष्य कैसा बात कर रहा है, वो मुझसे बातें कर रहा है, बोलता है कि मैं तुझे लेने आया हूँ। मेरे अंदर से एक आवाज़ आया, एक सामर्थ्य आया, प्रभु यीशु मसीह के पास जीवन और मृत्यु की अधिकार है, तेरे पास नहीं है। जैसे मैंने मुंह खोलकर चिल्लाकर ये बोला, वो आत्मा मेरे सामने से निकल गया। ये घटना हुआ, फिर भी मैंने सो गया, कुछ बदलाव नहीं आ रहा है। अगले दिन सुबह मैं उठा, बहुत तकलीफ हो रहा है। मैं बोला कि नहीं यार, अभी क्या पता नहीं प्रभु, ये सो हो गया, लेकिन कल सुबह मैं क्या करूं। मैं गाड़ी पकड़ा, हॉस्पिटल में गया। हॉस्पिटल जैसे गेट में पहुंचा, एक इमरजेंसी केस आता है, वो चले गए, मैं उधर बैठा। तभी एक मेरे दोस्त फ़ोन करता है, बोलते प्रभु मुझे बोल रहे आपके लिए प्रार्थना कर। मैंने बोला भाई ब्रदर आप जल्दी प्रार्थना कीजिए। उन्होंने मुझे लिए प्रार्थना किया। मैं रिक्शा पकड़ा, वापस आया, मेरे विश्वास बहुत बुलंद हो गया। मैं वचन को डिक्लेयर करने लगा, मैं जीवित रहूँगा, मरेगा नहीं और परमेश्वर का महिमा करेगा। वो एक बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट है। आज में मैं ज़िंदा हूँ। और 5वां बार एक दिन मैं रात को सो रहा था,
सडनली मेरे कान में एक आवाज़ आता है, कोई मुझसे बातें कर रहा है, बोला तुझे कैंसर हो गया है। मैं इतना डर गया, मैं तभी प्रीचिंग करते, हफ्ते में 4-5 प्रीचिंग करते, मेरा गला ऐसा बैठ गया था कि मुझे प्रीचिंग करने को नहीं हो रहा था। उसकी वजह से शैतान आके मुझे बोले तुझे कैंसर हो गया। मैं सुबह उठा, गूगल में सर्च कर रहा हूँ थ्रोट कैंसर का सिम्टम्स क्या है। जैसे मैंने सर्च किया, जो कुछ भी मुझे दिख रहा है वो सब कुछ उसमें था। मैं और डरने लगा, इतना डर गया कि मेरे अंदर से आवाज़ आने लगा तू मर जाएगा। 2 दिन वो डर से मैं गुजरता, मैं किसी से बोल नहीं पाता हूँ, मैं घर पे ना किसी से बोल नहीं पाता, क्यों लोगों को बता नहीं सकता मैं पास्टर हूँ। तीसरे दिन अंदर से एक आवाज़ आया, नहीं अनिल तू जीवित रहेगा। मैं वचन को बोलना, प्रभु यीशु मसीह मेरा चरवाहा है, मुझे कोई घटी नहीं होगा, मैं जीवित रहकर परमेश्वर का महिमा करेंगे। मैं बोलता रहा, बोलते बोलते मैं वो बंधन से और मृत्यु की आत्मा की शक्ति से मैं बाहर आया। आज प्रभु ने कई चीज़ों से मुझे गुजरना पड़ा। जैसे मैंने पहले बोला, पैसा नहीं थे, क्यों, मैं ऊंचा दर्जे पे अच्छा खासा लाखों रुपया, मुझे याद है कभी 5 लाख कभी 7 लाख में कमाया हुआ महीना है। उधर से इतना नीचे गया कि बहुत मुश्किल है ज़िंदगी, लेकिन प्रभु का बुलावा था, उनके अभिषेक था, इसलिए आज भी जिंदा हूँ। हजारों लोगों को पास पहुँचने के लिए और हजारों लोगों को ज़िंदगी बदलने के लिए प्रभु ने मदद किया। और मेरा एक बड़ी निर्णय है कि है ना, जातियों को बदलने के लिए प्रभु ने मुझे चुना है और बहुत सारे लोगों को ट्रेनिंग कर प्रभु का राज्य के लिए तैयार करने के लिए प्रभु ने मुझे चुना है। धन्यवाद करूँगा ब्रदर प्रभाकर सूर्यवंशी और उनकी जो प्रोडक्शन हाउस है रोशनी प्रोडक्शंस, मैं बहुत धन्यवाद करता हूँ। उन्होंने अपना चैनल के द्वारा मेरा भी गवाही लेकर हजारों लोग, लाखों लोगों तक ये पहुँचाएंगे। और मैं धन्यवाद करता हूँ, उनके लिए प्रार्थना करता हूँ, उनका पूरी टीम के लिए, कि अगर आप भी ऐसा एक अच्छे गवाही है, क्या पास्टर हो या ब्रदर हो, सिस्टर हो, ब्रदर को आप नंबर जो दिया हुआ है उसमें कांटेक्ट कर सकते हैं। आपके पास आकर आपका भी गवाही भाई लेंगे। प्रभु सबको आशीष करें।